تمام حضرات جو ہیں اپنے اپنے جگہ پر تشریف رکھیں، بیٹھ کے تمام حضرات تشریف رکھیں۔ بیٹھے تمام حضرات اپنے اپنی جگہ پر تشریف رکھتے ہیں، ان شاء اللہ بیٹھنے اور خاموشی کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ آپ خاموش ہوئیں گے تو میں بولوں گا، آپ خاموش ہوئے تو خاموشی کا اظہار کروائیں۔ اور یہ جو لوگ ادھر ادھر کھڑے ہیں، میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ عزیزانِ گرامی، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیج پر آج ہمارے مہمان عالم دین خطیب اعظم پاکستان، مفکر اسلام، مناظر اسلام، مجاہد اہل سنت، محقق اہل سنت، حضرت علامہ مولانا کوکب قرآنی اکاڑی صاحب تشریف فرما ہیں۔ ہمارے خوش قسمتی ہیں علاقہ مظفر آباد کے لیے ایسی عظیم ہستیاں ہمارے علاقے میں تشریف لائی ہیں۔ ہم آپ کو بزم سروریہ آزادیہ کی جانب سے دل کی ادا گہرائی سے خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ تمام حضرات اپنی خاموشی کا اظہار کریں اور بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ عزیزانِ گرامی، ایک کلام کی فرمائش ہے، وہ کلام پیش کرنے میں حضرت صاحب کو دعوت دوں گا۔ عزیزانِ گرامی، ادھر جو حضرات صاحب پر کھڑے ہیں آپ بیٹھ گئے تو مہربانی ہوگی آپ کی، آج انتظامیہ کو آپ پریشان نہ کریں، کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، آپ اپنی اپنی جگہ پر بیٹھیں، فقط انتظامیہ کے لوگ کھڑے رہیں، باقی تمام جو ہے وہ بیٹھیں۔ عزیزانِ گرامی، حروف تہجی کا حکم ہوا ہے، قبلہ حضرت صاحب کی اجازت سے میں حروف تہجی آگے خدمت میں پیش کروں۔ ایک بار بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ عزیزانِ گرامی، الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک جو سارے کا سارا قرآن ہے وہ میرے مصطفیٰ کی شان ہے۔ بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ آئیے حروف تہجی کی میرے آقا کی شان اس طرح سے بیان کرتے ہیں۔ سب سے پہلے الف نے کہا آمینہ کا لال آ گیا، بلند آواز سے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ الف نے کہا آمینہ کا لال آ گیا، با نے کہا برکت کائنات آ گیا، تا نے کہا تاجدار انبیاء آ گیا، سا نے کہا ساکت قدم آ گیا، جی نے کہا جلوائے حق الماء آ گیا، ہا نے کہا حبیب خدا آ گیا، فا نے کہا خلق عظیم آ گیا، دال نے کہا درد یتیم آ گیا، زال نے کہا زرد کو آفتاب بنانے والا آ گیا، را نے کہا رب کا پیارا آ گیا۔ حشر میں امداد کریں گے، تو عزیزانِ گرامی آج کی جو کانفرنس ہے لبیک یا رسول اللہ کانفرنس ہے، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں۔ تو عزیزانِ گرامی، انہی الفاظ کے ساتھ اب میں دعوت خطاب دیتا ہوں، اس ہستی کو دعوت خطاب دینے کے لیے جا رہا ہوں۔ یہ وہ خطیب اعظم جن کے خطاب میں حق ہے، جن کے خطاب میں، جن کے خطاب کی وجہ سے باطن میں زلزلہ پیدا ہو جاتا ہے، اس ہستی کو دعوت دینے کے لیے جا رہا ہوں جن کا خطاب سن کر عاشقوں کے دل جو ہے
اصل پاکستان، مفکر اسلام، مناظر اسلام، محقق اہل سنت، مجاہد اہل سنت، شیر اہل سنت، فخر اہل سنت، سرمایہ اہل سنت، یادگار اصحاب، استاد العلماء، فخر المدرسین، زینت المدرسین، شمس المدرسین، علامہ ابن علامہ، خطیب ابن خطیب، حضرت علامہ مولانا کوکب نورانی اٹھاڑوی صاحب کو کیا تشریف لائیں، اپنے ایمانی نورانی وجدانی حقانی قرآنی بیان سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے، آپ کے بیان سے قبل آپ جاگنے کا ثبوت دیجئے، بلند آواز سے نعرے کا جواب دیجئے، نعرہ تکبیر۔ اللہ نے جتنی طاقت عطا کی ہے سینے کا زور لگا کے ایک ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، تقریر شروع کرنے سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں رانا خالد صاحب، ان کے تمام معاونین اور ان کی یہ انجمن جس نے اس جلسے کا اہتمام کیا اور مجھ گناہگار کو آپ سب کی زیارت کا موقع دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس محفل میں میری حاضری آپ کی تشریف آوری قبول فرمائے۔ اسٹیج پر رونق لگی ہوئی ہے، متعدد علماء مشائخ تشریف فرما ہیں، سب سے دعاؤں کا طالب ہیں۔ مجھے بہت خوشی ہوئی آپ سب کو دیکھ کر۔ مجھے کہا گیا ہے کہ مجھے اسی انداز میں گفتگو کرنی ہے جیسی ٹیلی ویژن میں کرتا ہوں، جبکہ وہاں آواز کو بہت نرم رکھتا ہوں، جلسوں میں اور انداز ہوتا ہے، لیکن ان کی فرمائش پوری کرتے ہوئے انشاءاللہ گفتگو کروں گا۔ جتنے بھی دوست تشریف فرما ہیں سب سے یہی التجا ہے کہ آپ منتظمین کے علاوہ باقی سب اپنے سکون و اطمینان سے تشریف رکھیں، اللہ تعالیٰ سب کو برکتیں عطا فرمائے۔ یہ پنکھا میری طرف سے ہٹا رہا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسوله سید المرسلین رحمة للعالمین شفیع المذنبین سید الاولین والآخرین سیدنا و مولانا محمد رسول رب العالمین وعلى آله وصحبه اجمعین،
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی ایک آیت کے کچھ الفاظ آپ کے سامنے برکت حاصل کرنے کے لیے تلاوت کیے ہیں. مختصر سے وقت میں جو موضوع مجھے فرمایا گیا ہے انشاءاللہ اس پر گفتگو کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ مجھے حق بیان کرنے, ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے, اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. مدینۃ الاولیاء ملتان میں بہت عرصے بعد آیا ہوں. یہاں بڑی بڑی ہستیاں آرام فرما ہیں اور وہ ہستی بھی آرام فرما ہے جن کے قدموں میں بیٹھ کر حدیث کا علم حاصل کیا. غزالی زمان حضرت علامہ سید احمد سعید شاہ صاحب کاظمی رحمت اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ ان تمام بزرگوں کے درجات بلند فرمائے. توجہ سے میری باتیں سنیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا خالق ہے, اس نے ہمیں بنایا ہے. سر سے پاؤں تک پورا جسم اور وجود رب تعالیٰ نے بنایا ہے. مجھے آنکھیں دی ہیں, ان میں نور دیا ہے. ان آنکھوں کو دے کر اس نے مجھے اختیار بھی دیا ہے. میں چاہوں تو پیار سے دیکھوں, چاہوں تو گھور کے دیکھوں. اختیار ہے یا نہیں, دائیں دیکھوں یا بائیں دیکھوں, دیکھوں یا نہ دیکھوں, اختیار ہے یا نہیں. ہاتھ یہ ہے, پیار سے ملا لوں یا مکہ بنا کے دکھا دوں, اختیار ہے یا نہیں. آپ کو کوئی بزرگ دے 10 روپے کا نوٹ, کیونکہ اس سے چھوٹا نوٹ اب پاکستان میں ہے نہیں. 10 روپے آپ کو کوئی دے کہ یہ میں تمہیں دیتا ہوں مگر خرچ کرنے کا اختیار نہیں, آپ کہیں گے جی واپس لے لو. پیسے جیب میں ہوں, سامنے چیز ہے, دل چاہ رہا ہے لے لوں, پیسے بھی ہیں, اختیار نہیں ہے تو پھر میں نے رکھ کے کیا کرنا ہے.
मेरे किस काम के, जी जलाने वाली बात है कि पैसे हैं खर्च नहीं कर सकता तो किस काम के आप रख लो। देना है तो इख्तियार, देना है तो इख्तियार दो, वरना अपने पास रखो। अल्लाह ताला ने हमें जितना इख्तियार दिया वो हम इस्तेमाल करते हैं या नहीं, इसी इख्तियार से इंसान ने क्या कुछ बनाया, इंसान कुछ कर सकता है या नहीं। आवाज आ जाए, मुल्तान में बोलने पर तो लोड शेडिंग नहीं है, पूछ रहा हूं, टैक्स तो नहीं लगता बोलने में। आप मशीन बनाए, आप मकान बनाए, आप सड़क बनाए, इस इंसान ने क्या कुछ बनाया, इख्तियार है। कभी सुना था 100-200 साल पहले के लोहा उड़ेगा, आज हवाई जहाज उड़ रहे हैं या नहीं। इंसान का इख्तियार है, इंजन बनाया है उसने, उसकी ताकत से उसको उड़ा रहा ये इंसान, और क्या क्या कर रहा है आपके सामने है पूरी दुनिया का। अब खबरें आपको एक जगह पे मिल जाती हैं, इंसान बनाया इख्तियार दिया, आंखें बनाई इख्तियार दिया, कान बनाए इख्तियार दिया, नाक बनाई इख्तियार दिया, जबान बनाई इख्तियार दिया, जिस्म बनाया इख्तियार दिया, कायनात बनाई इख्तियार दिया। ऐ इंसान अपना इख्तियार मांगता है जिसको रब ने नबी बनाया। उसको कोई इख्तियार नहीं दिया, उसके लिए फरमा दिया वसख्खरा लकुम मा फिस समावाती वमा फिल अर्दी जमीअन मिन्हु, महबूब हमने जब जमीन और आसमान जो कुछ उसमें है तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया। वो लोग जो ये कहते हैं कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है वो कुछ नहीं कर सकता, किसी चीज का मुख्तार नहीं, मैं उनसे पूछता हूं तुझे ये लिखने का इख्तियार किसने दिया। तूने कलम उठाया और लिख दिया, तुझे इख्तियार था ना कि तू लिख सकता है, मगर जो तूने लिखा वो तुझे इख्तियार नहीं था मगर तूने लिखा, तो पता चला कि तुझे जितना इख्तियार मिला है तू गलत इस्तेमाल कर रहा है। जिसको इख्तियार रब ने दिया है और ऐसा दिया है कि उंगली का इशारा करे तो चांद दो टुकड़े, करे तो डूबे हुए सूरज को लौटा दे, उंगली से इशारा करे तो दरख्त चल कर आए, पत्थर कलाबाजियां खाते हुए आए। उस नबी को कितना इख्तियार दिया है, मेरे और आपके बस में नहीं है कि उसका इहाता कर सके। जो कोई साहब कोई अदिया देना चाहे वहां दे दे, इस तरह आएंगे मैं तकरीर नहीं कर सकूंगा, ठीक है, बड़ी मेहरबानी। तवज्जो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, एक इंसान के इख्तियार में क्या कुछ है, पूछे साइंस वालों से जो अपने आप को सुपर पावर कहते हैं। वो कहते हैं दुनिया में जहां कोई हरकत होती है हमें मालूम हो जाती है, होती नहीं है दावा करते हैं, होती तो इतने बेबस आइंस्टाइन तकरीबन 50 से 60 बरस पहले दुनिया का सबसे बड़ा साइंसदान
आइंस्टाइन उसका नाम यहूदी था, उसको उस वक्त के लोगों ने कहा ये 14वीं सदी में दुनिया का सबसे बड़ा साइंसदान है। उसका ऐलान है कि मैंने रेडियाई दूरबीन से 2 करोड़ नूरी साल के फासले पर, 2 करोड़ ऊंची गई है, अब नूरी साल समझा दूं आपको ताकि आप हिसाब लगा लें, जिस जिसके पास कैलकुलेटर कंप्यूटर है लेके बैठ जाए। ये जो इंसान की बनाई हुई बिजली है जो आपको मिल नहीं रही है, आपकी हुकूमत उसको रोके हुए है, इसकी रफ्तार 186,284 मील फी सेकेंड है। 1 सेकेंड में ये 186,284 मील का सफर करती है 1 सेकेंड में। 1 मिनट में होते हैं 60 सेकेंड, अब इसको 60 से जरब दो, फिर 1 घंटे में होते हैं 60 मिनट, फिर उससे जरब दो, फिर 1 दिन में होते हैं 24 घंटे, उससे जरब दो, फिर 365 दिन लगा के अंदाजा कर लेना नूरी साल कितना होता है। और 2 करोड़ नूरी साल के फासले पर उसने रेडियो बायनोक्युलर से, रेडियाई दूरबीन से 60 बरस पहले कहा मैंने एक कहकशां, एक गैलेक्सी देख ली है। इंसान का इख्तियार 60 बरस पहले रेडियाई दूरबीन से 2 करोड़ नूरी साल के फासले पर कहकशा उसने देख ली, मगर वही शख्स कहता है, क्या कहता है कि ये कायनात की सरहदें, इस कायनात की सरहदें कितनी हैं? वो कहता है मुझे 10 लाख बरस जिंदगी मिल जाए मैं मालूम नहीं कर सकता। वही शख्स जिसने इतनी दूर कहकशा देख ली, कायनात की सरहदों को जान सकता नहीं, उसको जितनी उम्र मिली वो कह रहा 10 लाख बरस उम्र मिल जाए मैं मालूम नहीं कर सकता। ये साइंस वालों का हाल है, मेरे नबी की शान तो बहुत बुलंद है। मेरे नबी के शहजादे सैयदना गौसे आजम फरमाते हैं नजर तो इला बिलाद इलाही जमान तखरदलतिन अला हुक्म इत्तिसाली, अल्लाह के तमाम मुल्कों को इस तरह देखता हूं जैसे हथेली पे राई के दाने को देखता हूं। जिनके बच्चों की ये शान है उनके आका की कितनी शान है, अंदाजा हो रहा है आपको? मैं अकली तौर पर आपको पहले मुतमईन करना चाहता हूं। मुझे यहां जितने लोग बैठे हैं सबके नाम मालूम नहीं, ये जो बुजुर्ग मेरे दाईं तरफ बैठे हैं यहां जितने बैठे हुए स्टेज पर शायद इनको जानते होंगे, स्टेज पर बैठे। मैं इस स्टेज पर बैठे हुए अशखास से गुजारिश करता हूं मुझे इस शख्सियत के बारे में जितनी भी आपकी सलाहियतें हैं इस्तेमाल करके बता दो कि इनमें क्या क्या खूबियां हैं। इनका इल्म बताओ कितना है, इनकी खूबियां बताओ कितनी हैं। एक साहब उठेंगे कहेंगे जी बड़े अच्छे हैं, दूसरे कहेंगे जी बोलते भी अच्छा है, तीसरे कहेंगे भी मुस्कुरा के मिलते हैं, चौथे कहेंगे अखलाक अच्छे हैं, पांचवा मैं कहूंगा बस इतनी कहेंगे नहीं हमें इतना मालूम है और भी हो सकती है, हमें इतनी मालूम है और खूबियां भी। मैंने कहा 5 दिन और ले लो, 5 दिन के बाद आके कहेंगे 2 और मालूम हो गई। मैंने कहा बस, कहने लगे अभी मालूम इतनी हुई है और भी हो सकती है। एक बंदे की खूबियां बयान करने में तुम बेबस हो, जिसकी खूबियां रब बयान कर रहा है। अच्छा अच्छा और सुने,
राणा खालिद साहब मुझे भी पता बैठे राणा खालिद साहब के बारे में मुझे मालूमात करनी है। मैंने आज पहली मरतबा देखा, बुलाया इन्होंने, चार महीने से लगे हुए मुझे तारीख दे दो तारीख दे दो। मैं इनके बारे में मालूम करना चाहूं राणा साहब की शक्ल कैसी है। असल लफ्ज हिलिया है, उर्दू वाले हुलिया कहते हैं। हुलिया कैसा है, नैन नक्श कैसे हैं, मिजाज कैसा है, तौर तरीके कैसे हैं, उनके अखलाक कैसे हैं, उनका खानदान कैसा है, इनका मिलना जुलना कैसा है, इनका तरीका लेन देन कैसा है, मुझे इनके बारे में सब कुछ जानना हो। ये रहते हैं मुल्तान में और मैं चला जाऊं पिशावर, और पिशावर के किस्सा खानी बाजार में जाके पूछूं राणा खालिद साहब के बारे में बताओ, तो वो बताएंगे। पूछ रहा हूं, बताएंगे। चलो पिशावर नहीं, थोड़ा सा पहले अटक से पूछ लेते हैं। हसन अब्दाल आ जाओ, मैं सारे शहरों के नाम लू, रावलपिंडी आ जाओ, जेलम आ जाओ, गुजरांवाला, लाहौर, उकाड़ा, साहिवाल, लोग कहेंगे बंदा मुल्तान का है, तुम मुल्तान जाओ, उनके घर वालों से पूछो, उनके मिलने वालों से पूछो, उनके रिश्तेदारों से पूछो, उनके दोस्तों से पूछो, वो तुम्हें बताएंगे बंदा कैसा है, शक्ल कैसी है, मिजाज कैसा है। उसकी तमाम बातें पूछनी है तो उसके करीबी लोगों से पूछो। मैंने कहा बहुत अच्छा, बड़ी मेहरबानी, मुझे समझ आ गई, जिस किसी का पूछना है उसके घर वालों से पूछना है, दोस्तों से पूछना है, जिनके साथ सुबह शाम रहता है उनसे पूछना है। तो मैंने अगर नबी का पूछना है तो 14वीं सदी वालों से क्यों पूछूं, मैं अहले बैत से क्यों ना पूछूं। मैं सहाबा से क्यों ना पूछूं, मैं मदीने वालों से क्यों ना पूछूं, मैं उनसे क्यों ना पूछूं जो मेरे आका को सुबह भी देखते थे शाम भी देखते थे। समझ आ रही है, ये जो आज कहते हैं हमारे जैसे थे इन्होंने देखा है, जिन्होंने देखा है वो कहते हैं लम आरा कबलहू मिसलहू वला बादहू, उन जैसा ना उनसे पहले देखा है ना उनके बाद देखा है। आपको एक बात बताऊं, मैं जो कुछ बोल रहा हूं उसको क्या कहते हैं आप लोग, तकरीर, क्या कहते हैं आप लोग इसको, क्या कहते हैं? अरबी में बोलने को तकरीर नहीं कहते, अरबी में बोल तकरीर के माने चुप रहने के होते हैं। मजाक नहीं कर रहा हूं मैं आपसे, अरबी में तकरीर के माने रहने के होते हैं। आपके यहां बोलते हैं तकरीर करोगे, तकरीर ज्यादा ना करो, हैं लोगों बहुत तकरीर कर रहे हो, आपके यहां बोल रहे अरबी में इसके माने, चुनाचे मैं अभी बताता हूं। उलमा से पूछ लो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई बात की जाए, कोई काम किया जाए और हुजूर उसकी नकीर ना फरमाए, उससे इनकार या मना ना फरमाए, उसको हदीसे तकरीरी कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? अब मैं आपको एक हदीसे तकरीरी सुनाने लगा हूं। मिंबर बिछाया गया है, उस पर एक सहाबी खड़े हुए, हुजूर के सामने बैठ के नहीं खड़े होकर, हजरत हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं वा अहसनु मिनका लम तरक्तु अईनी वा अजमलु मिनका लम तलिदिन निसाउ।
हुजूर आप जैसा हसीन मेरी आंख ने देखा नहीं, और आंख कैसे देखे जब किसी माँ ने जनन। हुजूर उनको ये नहीं फरमाते, ए हसान तूने कितने लोगों को देखा। हजरत हसान की उम्र 100 कुछ बरस की हुई, उन्होंने उस समय, आज दुनिया में 220 से ज्यादा मुल्क है, उस वक्त इतने मुल्क नहीं थे। 100 बरस की उम्र में उन्होंने 1000 को, लाख को, 1 करोड़ को देख लिया होगा। ए हसान तूने हजरत आदम से लेकर कयामत तक जितने हुए सबको देखा नहीं, फिर ये क्यों कह रहा है मेरे नबी ने ऐसा नहीं कहा। क्या मतलब जो तेरा बयान है वो गलत। नबी ने मोहर लगा दी। हदीसे तकरीरी, हुजूर खामोश रहे, ये नहीं कहा कि हसान ऐसा ना कहो, नहीं, नबी ने उनको मना नहीं किया। क्या मतलब तेरा अकीदा तेरा ख्याल गलत नहीं, लेकिन आज हो सकता है किसी को शुबा हो जाए। जो रब की नहीं मानते वो हदीसे तकरीरी कहां से माने, है ना। मैं उनको ऐसी गवाही दे देता हूं कि बोलने की गुंजाइश ही ना रहे। जिब्रील अमीन पहचानते हो, रसूल फरिश्ते फरिश्तों के सरदार हैं। सरदारी कैसे मिली, सुना है कभी, फरिश्तों की सरदारी कैसे मिल गई। जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया आदम को सजदा करो, उनकी पुष्प में अल्लाह ने नबी का नूर रखा, उनके माथे से चमकता था। फरिश्तों को हुक्म दिया उस जुदू ले आदम, आदम को सजदा करो, सबसे पहले जिब्रील झुका। अल्लाह ने फरिश्तों का सरदार बना दिया, नबी के नूर की ताजीम कर रहे हैं। नबी के नूर की ऊंची अदब वालों को मिलता है, दूसरों को मिलता। आपके यहां भी कहते हैं ना, बा अदब बा नसीब, बे अदब। नसीब के माने हिस्से के होते हैं, उसके हिस्से में कुछ आता नहीं, और अदब करने वाले क्या कुछ ले जाते हैं। जहूरी साहब ने कहा था ना, इश्क दे चले नंबर ले गए, अकला वाले ऐवें उमरा गालियां। सुने तवज्जो से सुने, जिब्रील अमीन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आते हैं। हुजूर ने फरमाया, जिब्रील तूने सबको देखा है, हमारे बारे में क्या कहता है। तो जिब्रील आगे से ये नहीं कहते, जैसे हजरत आदम, जैसे हजरत नूह, जैसे हजरत इब्राहिम, जैसे हजरत मूसा, जैसे हजरत ईसा, वैसे ही आप। उनकी भी दो आंखें, आपकी भी दो आंखें, उनके भी दो कान, आपके भी दो कान, उनका भी इसी तरह का रंग, आपका भी उसी तरह का रंग, दो हाथ उनके, दो हाथ आपके, दो पांव उनके, दो पांव आंख। जिब्रील ने ऐसा, जिब्रील का बयान पढ़ो। जिब्रील कहते हैं, कल्लबतुल अर्द मशारिकहा व मगारिबहा, मैंने जमीन के मशरिकों मगरिबों को उलट पलट कर देखा है। ऐसे छान पटक के एक एक को देखा, जितने भी सबको देखा है। अलम आरा, मगर नहीं देखा है प्यारे तुझ जैसा। शायर तर्जमानी करता है, एक रोज जिब्रील से कहने लगे, शाहे उमम तुमने तो देखा है जहां, बतलाओ तो कैसे हैं हम। रूहुल अमीन कहने लगे, ए मुस्तफा तेरी कसम, आफाक हा गर्दीदा हम, मेरे बुता वर्जीदा हम, बिस्यार खूबा दीदा हम, लेकिन तू चीजें दीगरी। अल्लाह
अमीर खुसरो का शेर है, उन्होंने जो लिखा जिसकी नीयत से था हम, ये पढ़ा जाता है यहाँ फाजिले बरेलवी तर्जमानी करते हैं। इजाजत है अपने अंदाज में शेर सुना? यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले, सिदरा वाले जिब्रील अमीन, थाले थाल को कहते हैं, जितने भी ये जमीन और आसमान थाल की तरह है। यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का ना पाया, तुझे यक ने यक बनाया। मेरे नबी जैसा ऊंची, मैंने बात की है इख्तियार की, थोड़ा सा आपको झलकियां दिखाऊं कुरान से। आपको वैसे तो मैंने मनवा लिया कि अल्लाह ने आंख दी है इख्तियार दिया, जबान दी इख्तियार दिया, नाक दी इख्तियार दिया, आप मान गए। मगर मैं बताऊं कि मेरे आपके हवास में और नबी के हवास में कितना फर्क है, आइए कुरान से झलकियां दिखाऊं। कुव्वते बासिरा, कहिएगा, देखने की ताकत आंखों में होती है ना। मैं और आप सामने देख रहे हैं, पीछे देख सकते, दाएं देख सकते तो बाएं नहीं देख सकते, बाएं देखे तो दाएं, अच्छा आगे जाकर नजर जाएगी, उसके बाद नजर नहीं आएगा, ठीक है ना। आइए नबी की ताकत कितनी है, कुरान में है। हजरत नूह अलैह सलाम दुआ करते हैं, ये नूह अलैह सलाम वो नबी हैं जिन्होंने दुनिया में 1600 बरस उम्र पाई है। कितनी उम्र पाई है? 950 साल तो उन्होंने तबलीग की, सुबह शाम पूरी सूरह नूह मौजूद है कुरान में, दिन रात तबलीग की, मुसलमान हुए 80, 950 साल तबलीग की, मुसलमान हुए 80, 70 और 10, 80। हजरत नूह अलैहि सलाम अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला इन सबको बरक, वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफारा। कुरान की आयत है जिसका दिल चाहे निकाल के दे, सूरह नूह पारा नंबर 29 मौजूद है। या अल्लाह इनमें जितने पैदा होंगे सारे ही बुरे और काफिर पैदा होंगे। अल्लाह ने नूह अलैहि सलाम को फरमाया, तुम कैसे जानते हो? ऐ नूह, पैदा करने वाले हम, बनाने वाले हम, तुम कैसे देख रहे हो कि जितने ही पैदा होंगे सारे बुरे और काफिर होंगे? नबी कह रहे हैं अल्लाह ने उनको मना किया। क्या मतलब? नूह, अगर तुम देख रहे हो तो हमारी दी हुई ताकत से देख रहे हो। कुरान से पता चला नबी के देखने की कुव्वत आम आदमियों जैसी, वो नस्लों को देख लेते हैं कोई शोभा। कुरान पढ़ रहा हूं आपके सामने, सिर्फ झलकियां, मेरे पास इतना टाइम नहीं कि मैं 10 तकरीरें करके एक एक अलग मौजू पे समझाऊं, वरना सिर्फ देखने की कुव्वत पर एक तकरीर 2 घंटे करूं तो आपको समझ आएगी, सिर्फ झलकी है चले। नबी के देखने की ताकत कुरान से पता चल गई कि अभी जो होने हैं नबी उनको भी देखता। नहीं मानोगे, कुरान का इनकार होगा, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा। सुनने की कुव्वत, कुव्वते सामिया, कहिएगा, सुनने की कुव्वत, समाअत, लिसनिंग पावर, पहले साइट पावर अब लिसनिंग पावर। भाई साहब आप नाराज तो नहीं हो जाएंगे? एक बात करूं,
आपको कहूं हथेली पर चींटी रखने, चींटी जानते हैं कीड़ी कहते हैं, छोटी सी होती है ना, आप उसको हथेली पे रख के कान के करीब ले जाए, वो जो कुछ बोल रही है आपको सुनाई देगा। अगर मैं थोड़ी देर के लिए आपके कान में डाल दू, निकाल दूंगा वादा, निकाल दूंगा और निकाल के पूछू बताओ क्या कह रही थी, आप पहचान जाएंगे नहीं। ये एक आम आदमी की ताकत है, ठीक है। पढ़िए, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, कालत नमलतुन, आगे एक वादी आ गई, चींटियों की वादी, कुरान में है वादी नमल, इनकी एक पूरी कॉलोनी होती है, आप लोगों को तो पता नहीं है, बड़ी आपने और कभी लाइन बनाई है, जब तक पुलिस वाला डंडा ना पकड़े आप लाइन बनाते हैं, ये लाइन में चल चल है, इनका पूरा एक निजाम है, घर बनाती है अंदर जमीन के अंदर, पूरी की वादी का पूरा निजाम। चींटी नामा हफीज जालंधरी की किताब पढ़ के देख लेना, उसने जितनी मालूमात की वो लिखती है। चींटियों की वादी आ गई, कालत नमलतुन, वो जो चींटियों की चेयर पर्सन थी ना सरदार, नमलतुन आया है, कालत आया है, वो भी मुअन्नस थी मुज़क्कर, उलमा ने उसका नाम तक लिखा है, काफिया उसका नाम था। उसने दूसरी चींटियों को क्या कहा, या अय्युहन नमलु दुखुलू, या कह के पुकारा, क्या कह के पुकारा, आज अल्लाह के सिवा किसी को या कहे पक्का लगता है या नहीं, कुरान पढ़ो, या अय्युहन नमलु दुखुलू मसाकिनकुम, ए चींटियों अपने अपने घरों में खुड्डों में जो अपने बिल बनाए हुए उनमें चली जाओ। हजरत सुलेमान और उनका लश्कर आ रहा है, ला यहतमन्नकुम, थी पक्की सुन्नी, देखो कलिमा क्या कह रही है, कहीं बेध्यानी में कुचली ना जाओ, क्या मतलब, नबी का अदब करने वाली थी वो, कह रही है नबी और उसके मानने वाले जानबूझकर तुम्हें नहीं कुचलेंगे, बेध्यानी में कहीं कुचली ना जाओ। उसने बता दिया सुन्नियों का काम तखरीबकारी, वो कुछ समझो इशारे कर, नबी के मानने वाले तखरीबकारी करते, फसाद करते, जो सच्चे मानने वाले हैं वो फसादी, बेध्यानी में कहीं कुचली ना जाओ। फासला कितना था, उनकी तफसीरें उठा के देख ले, नाम नहीं लूंगा, मुंह का जायका खराब हो गया। सुबह अगर आपको कहें कि रात को हमारा रगड़ा लगा गया, कहना उसने नाम नहीं लिया था, अच्छा वो तुम हो जो ऐसी बातें करते हैं, पता चल गया। उनकी तफसीरें उठा के देख लो, 3 मील का फासला था, कितना, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है, 3 मील के फासले पे चींटी, वो जो चेयर पर्सन थी वो चींटियों को क्या कह रही है, फतबस्सम दाहिकम मिन कौलिहा, अल्लाह फरमाता हजरत सुलेमान उसकी बात सुनकर मुस्कुराते हुए हंस पड़े। इतनी कौम की हमदर्द, इतनी वफादार, लीडर का काम है लोगों की हिफाजत करे, लीडर का क्या काम है लोगों की, लीडर तो खुद बंद हो जाते हैं, लोगों को कहते हैं माओ खाओ लाठी चार्ज, खुद बंद होके बैठ जाए, देखें सबकी हिफाजत कर रही है, अपनी कौम की वफादार है, उनको बचा रही है। हजरत सुलेमान 3 मील के फासले से सुन रहे हैं, पता चला नबी की कुव्वत सामिया हम जैसी नहीं, हमसे बहुत बुलंद है,
कुरान से पता चले। आइए कुव्वत सामिया की एक झलक और दिखा देता हूं। इस वाक्य को तफसीर नईमी में हजरत हकीम उल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी ने भी नकल किया रहमतुल्लाह, उन्होंने भी इसको नकल किया। तवज्जो से सुने, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की सिफात की तजल्ली देखी। सुभान अल्लाह, क्या देखी? रब इसमें सिफत पलम्मा तजल्ला रब, रब इसमें सिफत है, सिफत नहीं, सिफात की ऊंची ऊंची तजल्ली के माना समझ में। चलो समझा देता हूं समझने के लिए। बात एक गिलास में ठंडा पानी डाला, गिलास के बाहर जो उसका असर आ जाता है उसको क्या कहते हो? नमी कहते हो, पसीना कहते हो, वो तजल्ली होती है, वो उसके अंदर का असर। तो तजल्ली हुई ना उसकी जो अंदर है, समझने के लिए मैंने आपको बताया, वो जो बाहर नमी आ रही है वो अंदर की तजल्ली, समझने के लिए बात। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने सिफाती तजल्ली देखी तो उनकी क्या शान थी कि रात के अंधेरे में कई मील के फासले पर स्याह रंग के पत्थर पर छोटी सी काली चींटी चलती थी, उसके रींगने की आवाज भी सुनते थे, उसको देख भी लेते थे। रात का अंधेरा, पत्थर का रंग काला, चींटी का रंग काला, फासला कितना, मगर देख भी लेते थे, सुन भी लेते थे। जिसने सिफाती तजल्ली देखी, जब उसकी ये शान है, तो जिसने ऐन जात को देखा, क्या वो सब्ज गुंबद से मुल्तान में नहीं देखता? तो समझ आ रही है बात? दो बातें हो गई मैंने आपको, साइड पावर भी, लिसनिंग पावर भी, दोनों बता दिया। अब सुने स्मेल पावर, कुव्वते शाम कहिएगा, सूंघने की ताकत। हमारे पास लोग होते हैं गली में से गुजर रहे हो तो बता देंगे फलाने मकान में क्या पक रहा है, उनका नाक इतना तेज होता है, और किसी के सामने ला के रख दो तो उसको पता जुकाम हुआ हुआ है, क्या पता चलेगा? सबकी बात एक जैसी नहीं होती, सबका हाल एक जैसा। नबी की कुव्वत शामा कितनी, कुरान पढ़ो। तीसरी मर्तबा जब भाई आए मिस्र में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिलने, आपने उनको बता दिया मैं तुम्हारा वही भाई हूं जिसको कुएं में डाल गए, अपना आप तारुफ करा दिया। अब्बा जान का क्या हाल है? भाइयों ने कहा वब्यदत अयनाहु मिनल हुज्नि फहुवा कज़ीम, गम की वजह से उनकी आंखें सफेद हो गई। किसकी वजह से? हुज्न का लफ्ज है, गम की वजह। यह गम साइंस कहती है इंसान को जब गम होता है तो जिस तरफ उसका रुख हो जाए, कान की तरफ हो जाए, आंख की तरफ हो जाए, किसी तरफ उस हिस्से को वो मुतासर कर देती है। तो आंखों पर गम का असर हुआ तो गम की वजह से आंखें सफेद हो गई। हजरत यूसुफ ये नहीं कहते मैं इस वक्त मिस्र का बादशाह हूं, मेरे पास सरकारी डॉक्टर रॉयल फिजिशियन है, शाही मुआलिज है, मेरे अब्बा जान को लाओ यहां पर इलाज होगा सरकारी, नहीं। इज़हबू बिकमीसी हाजा फअल्कूहु अला वज्हि अबी याति बसीरा, मेरा ये कमीस ले जाओ, मेरे बाप के चेहरे पे डाल देना, उनकी आंखें रोशन हो जाएंगी।
इसमें कितने मसले निकलते हैं मैं इस वक्त बयान नहीं कर सकता। मिस्र से भाई कमीज लेकर चले, जाना कहां है? किनान में। एटलस निकालना, वरना गूगल पे, कहते हैं ना गूगल पे हर चीज मिल जाती है, इंटरनेट वाले कहते हैं। मैंने कहा मेरी जूती गुम हो गई है, बताओ गूगल पे कहां है। कहते ना हर चीज मिल जाती है। उस गूगल पे जाना, मिस्र का नक्शा निकालना और मिस्र के अंदर केनान का फासला देख लेना कि हजरत यूसुफ उस वक्त किस जगह थे और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम किस जगह थे, नाप लेना। इधर भाई कमीज लेकर चले, उधर केनान में हजरत याकूब कहते हैं इन्नी लअजिदु रीहा यूसुफ, मुझे यूसुफ की खुशबू आ रही है। अल्लाह पता चला नबी की कुव्वत शामा भी मेरी आप जैसी बहुत बलवन। अच्छा जी, मैं माइक मेरे सामने है, बोल रहा हूं क्योंकि ओको मैं टीवी के अंदाज में बोलना है, वरना वाले साहब के अंदाज में बोलता मैं बोल रहा हूं। आगे लगे हुए हैं स्पीकर, यहां से माइक हटा दो, वहां से स्पीकर हटा दो, मेरी आवाज दो चार बंदे सुनेंगे सबको ऊंची आएगी, अगर मैंने निकाली तो मेरी अपनी आवाज चली जाएगी। समझ आ रही है? तो मैंने जोर लगाया, आप तो दो जुमले तो बोल जाऊंगा, फिर उसके बाद मैं खुद भी सुन नहीं सकूंगा ना बोल सकूंगा, आवाज खुश्क हो जाएगी। तो मैं बोल रहा हूं माइक है आगे, आजकल आपके पास मोबाइल है, यहां से बोले दूसरा सुन लेता है, एंटीना लगा हुआ है, मगर नबी की आवाज नबी की कुव्वत कितनी है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा बनाते थे, अल्लाह का हुक्म, जिब्रील अमीन को यूं समझ लो जैसे इंजीनियर, वो बताते जाते थे हजरत इब्राहिम बनाते जाते, बेटा साथ लगा हुआ हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम काबा बन गया। अल्लाह फरमाता है वाअज़्ज़िन फिन्नास बिलहज, अन्नास। उलमा से पूछो अलिफ लाम दाखिल है, तमाम हज का ऐलान कर दो, तमाम लोगों में हज का, अन्नास जितने इंसान हैं सब में। ये 5,500 साल तकरीबन पहले की बात है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत इब्राहिम तकरीबन 4,000 साल पहले हुए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर्दा फरमाए 1425 साल हो गए हैं, तो अब ये तमाम मुद्दत शामिल करो, तकरीबन 5,500 साल पुरानी बात। उस जमाने में हजरत इब्राहिम के सामने मक्के में कितने लोग थे? 10, 20, 50, 100, 500, 1,000, इससे ज्यादा। अल्लाह फरमाता तमाम लोगों में ऐलान कर दो, या अल्लाह मेरे सामने तो 1,000 बंदा है, तमाम इंसान दुनिया के कहां कहां, कितने माओ के पेट में है, कितने बाप की पुश्त में है, कितने आलम अरवा में है, सब तो मेरे सामने नहीं। अल्लाह फरमाता प्यारे बुलाना तेरा काम है, आवाज पहुंचाना हमारा काम है। हजरत इब्राहिम को पाते हैं, किताब का नाम फजाइले हज उनकी लिखी हुई है, नाम मैंने लिया, गवाह हो सारे, रिकॉर्डिंग हो रही है, नाम लिया। कहते जी हमारी किताबों का नाम लेते हो तो नाराज क्यों होते हो, उल्टा कमीशन दिया करो, मुफ्त में तुम्हारी शोहरत होती है। फजाइले हज उठा के देख ले, उस किताब के लिखने वाले ने भी लिखा, उस वक्त जितने लोग दुनिया भर में मौजूद थे, जितने माओ के पेट में थे, जितने बाप की पुश्त में थे, जितने आलम अरवा में थे, सबने हजरत इब्राहिम की आवाज सुनी। नहीं, अभी बात खत्म नहीं हुई।
सुनकर जिसने लब्बैक कहा वही हज को जाएगा, जिसने लब्बैक कहा वही हज को जाएगा, और जितनी मर्तबा कहा उतनी मर्तबा जाएगा। उन किताबों में मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रहा, पता चला नबी की कुव्वत कलाम कुव्वत लिसानी भी हम जैसी ऊंची। मैंने आपको झलकियां दिखा दी, अब बताओ अल्लाह ने नबी को आंख दी है, इख्तियार दिया है या नहीं, कान दिए इख्तियार दिया है या नहीं, नाक दी है इख्तियार दिया है या नहीं। हुजूर अपनी बेटी को सूंघ कर फरमाते मुझे जन्नत की खुशबू आ रही, उनको जन्नत की खुशबू मालूम है ना भाई, आपको खुशबू मालूम, वरना आप पूछेंगे यार क्या कौन सी खुशबू है, कोई आपको इतर ला के दे, आप इतर देखें, आप पूछेंगे कौन सा बच्ची का गुलाब का पता चल गया, दो चार इतर आप पूछेंगे कौन सी खुशबू। नबी को जन्नत की खुशबू मालूम थी ना, कह रहे मुझे जन्नत की खुशबू, आओ मेरा नबी कितना देखता। सिर्फ झलक दिखानी, मौजू नहीं है ये, मैंने आगे जो बातें करनी है वो अभी आती है, सिर्फ झलक दिखाता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं मदीना मुनव्वरा में, जंगे मौता के लिए सहाबा को भेजा हुआ है, लश्कर गया हुआ है। हुजूर ने पहले बता दिया था झंडा इसके हाथ में, अगर ये ना हो तो उसके हाथ में, वो ना हो तो उसके हाथ में, तरतीब लश्कर गया है। हुजूर मदीना में बैठे जंग का हाल सुना रहे हैं, सैकड़ों मील के फासले पर वहां पर जंग हो रही है, को कैमरा को सैटेलाइट नहीं लगा हुआ, नबी सहाबा में सुना रहे हैं फला सहाबी शहीद हो गया है, अब झंडा फलाने ने पकड़ लिया है, अब वो भी शहीद हो गया है, अब फलाने के हाथ में है। सहाबा नोट कर रहे हैं, याद कर रहे हैं। लश्कर वापस आया, लश्कर जब पहुंचा हुजूर ने फरमाया तुम मुझे वहां की बात सुनाओगे या मैं तुम्हें सुना दूंगा। उनका हुजूर आप ही फरमाइए। हुजूर ने सारा हाल बयान किया, सहाबा ने कहा हुजूर जो हुआ जो आपने बयान किया इसमें कुछ फर्क नहीं है। नबी देख रहे हैं या नहीं, ऊंची अच्छा कितना देखते हैं। अब उसकी झलक भी एक थोड़ी सी दिखा दो। मदीना मुनव्वरा में बैठे हुए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात का वक्त है, जिब्रील अमीन आए, कौन ये रसूल फरिश्ते, आपको बताया फरिश्तों के सरदार मगर मेरे नबी के गुलाम। आकर अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा निगाह उठाइए, सर उठाइए, ऊपर देखिए, मैं देख रहा हूं तो मुझे तो ये ऑरेंज कलर का टेंट नजर आ रहा है, आप तो भी है गए, आपको ऊपर क्या नजर आया। हुजूर ऊपर देखते हैं, फरमाया मैंने देखा जन्नत के आठों दरवाजे खुले हुए हैं, यहां अनवारुल उलूम भी है मुल्तान में, दूसरे मदरसे भी हैं, जिससे जाए जाकर पूछ लेना, जमीन से लेकर जन्नत 8000 साल का फासला है। कितना? तो तंदुरुस्त आदमी एक घंटे में कितना चलता है वो नाप लेना, फिर उसके 8000 साल बना लेना अंदाजा करने के लिए। इतनी दूर जन्नत, हुजूर निगाह उठाते हैं सामने जन्नत, दरवाजे भी नजर आ रहे हैं, खुले हुए भी नजर आ रहे हैं, आप देख सकते हैं ऊंची। तो फिर जो कहते हैं नबी हमारे जैसे, गलत कहते हैं, नबी जैसा, नबी जैसा, मेरा नबी कैसा है, सबसे से आओ लाओ आला।
ہے کیا؟ علماء سے پوچھو جو کہتے ہیں قرآن میں ہے۔ دوہا کا عرض السماوات والارض، جنت کی چوڑائی آسمانوں اور زمین کے برابر، اتنی بڑی جنت ہونی بھی چاہیے تھی۔ اور اگر وہ ملتان کی کسی کالونی کی طرح ہوتی تو کیا حال ہوتا؟ جنت میں 100 درجے ہیں، کتنے؟ 100 دروازے، 8 اور درجے 100، اور ایک درجے سے دوسرے درجے کے درمیان اتنا ہی فاصلہ جتنا زمین و آسمان کے درمیان فاصلہ، اور جو سب سے کم درجے کا جنتی ہوگا اس کو 170 اوڑے ملیں گے۔ کتنی؟ تو اگر ایک کمرہ اس کو ملتا تو لڑ لڑ کے مر جاتا۔ بڑی جنت ہونی چاہیے تھی، اتنی بڑی جنت تو اس کے دروازے ساتھ ساتھ جڑے ہوئے چھوٹے چھوٹے، کتنے بڑے دروازے ہیں وہ دروازوں کا بھی بتا دوں۔ جنت میں جانے کا شوق ہے؟ پکے ارادے سے بیٹھے ماسٹر صاحب نے اسکول میں بچوں سے پوچھا جنت میں جانا، سب نے ہاتھ اٹھا دیا، ایک نے نہیں اٹھایا۔ ماسٹر صاحب نے پوچھا کیوں بھائی تم نے جنت میں نہیں جانا؟ اس نے کہا میری امی نے کہا تھا اسکول سے سیدھے گھر آنا۔ کہیں آپ لوگ ان سے انشاءاللہ ہم نے جنت میں، ہم رسول اللہ کے جنت، رسول اللہ کے، توجہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت دیکھ رہے، دروازہ کتنا بڑا، دو پٹ کیواڑ پلے، دو پلے، ایک پلے کی چوڑائی اتنی جتنی 40 سال سفر میں ہوتی ہے۔ اب ایک خوشخبری سنو، سنو گے؟ حضور نے اتنے بڑے بڑے دروازے فرمایا، جب میرے امتی جائیں گے نا تو لائن تو